नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे पक्षियों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो तैयार हो? चलो शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये है पैरेट। पैरेट को हिंदी में तोता कहते हैं। ये हरे रंग का होता है और बोलने की नकल करता है। देखो बच्चों, ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। ये छोटा पक्षी होता है और घरों के पास रहता है। देखो बच्चों, ये है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। ये भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। देखो बच्चों, ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। ये काले रंग का होता है और बहुत चालाक माना जाता है। देखो बच्चों, ये है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। ये संदेश पहुंचाने के लिए जाना जाता है। देखो बच्चों, ये है ईगल। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। ये बहुत ऊंचा उड़ता है और तेज नजर रखता है। देखो बच्चों, ये है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। ये रात में जागता है और देख सकता है। देखो बच्चों, ये है डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। ये पानी में तैर सकती है। देखो बच्चों, ये है स्वॉन। स्वॉन को हिंदी में हंस कहते हैं। ये सफेद और बहुत सुंदर पक्षी होता है। देखो बच्चों, ये है हेन। हेन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। ये अंडे देती है। देखो बच्चों, ये है रूस्टर। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। ये सुबह बांग देता है। देखो बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। ये ठंडे इलाके में रहता है। देखो बच्चों, ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में फ्लेमिंगो कहते हैं। ये एक लंबी टांगों वाला गुलाबी रंग का पक्षी होता है। देखो बच्चों, ये है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। ये पेड़ पर चोंच मारकर कीड़े निकालता है। देखो बच्चों, ये है किंगफिशर्स। किंगफिशर्स को हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। ये नीले रंग का सुंदर पक्षी होता है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। ये लंबे पैरों वाला पक्षी होता है। देखो बच्चों, ये है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। ये मरे हुए जानवर खाता है। देखो बच्चों, ये है कुक्कू। कुक्कू को हिंदी में कोयल कहते हैं। ये मीठी आवाज में बोलती है। देखो बच्चों, ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ये तेज दौड़ने वाला पक्षी है। देखो बच्चों, ये है मैना। मैना को हिंदी में मैना कहते हैं। ये आवाज की नकल कर सकती है। बच्चों, आज की वीडियो में हमने 20 पक्षियों के नाम सीखे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।